किसान भाइयों नमस्कार। आप देख सकते हैं फोर्ड 3600 किसान भाई ने जो है पूरा दिल खोल के पैसा लगा दिया इसमें भाइयों लगभग 4.5 लाख का खर्चा आ गया। पावर स्टीयरिंग करा दिया, फुल्ली मॉडिफाई करा दिया, हाइड्रोलिक वगैरह सब चेंज करा दी। वीडियो पसंद आई हो तो दोस्तों शेयर जरूर करें। और ये ट्रैक्टर भाइयों मल्होत्रा के यहाँ करनाल के पास जो है वहाँ तैयार हुआ है।